करनाल में अन्याय के खिलाफ अब आपकी आवाज़ बनेगा आपका अपना प्लेटफॉर्म। अगर करनाल में आपके साथ या आपके आसपास किसी के साथ अन्याय हो रहा है और आपकी आवाज़ कोई नहीं सुन रहा, तो अब चुप रहने की ज़रूरत नहीं है। आप हमसे संपर्क करें, हम बिना डरे बिना बदलाव के आपकी आवाज़ को उठाएंगे और आपको न्याय दिलाने की हर संभव कोशिश करेंगे। हमारा उद्देश्य सिर्फ खबर दिखाना नहीं, बल्कि समाज में सच को सामने लाना और ज़रूरतमंद की मदद करना है। आपकी पहचान सुरक्षित रखी जाएगी, आपकी बात को मजबूती से उठाया जाएगा, क्योंकि हमारा मकसद सिर्फ एक है, सेवा और न्याय।